बात को नहीं समझता। हम लोग रहे हैं गाँव में, हमको नहीं मालूम। अरे यार, ये गांव नहीं है यार, ये शहर है यार। हाँ शहर है, कुछ भी है ना। बाय। ऐसा मत करिए, सीरियस नहीं रहते ही। घर में टेंशन चल रहा है, वो नहीं जैसा कि आप देख सकते हो, ये आज पूरा चिकना हो रखा है, जैसे कि इसका बाहर का देख रहा देख है। सकते हैं। पूरा एकदम चकाचक क्लीन है, एकदम चकाचक है पूरा। वाओ, वेरी नाइस, वेरी नाइस। और साथ ही साथ ये आप देख सकते हो पूरा पेट का बाल भी गाइस। ये मतलब बेहतरीन एकदम छिल रखा है सारी चीजें। क्यों ऐसे छिले हुए अंडे की तरह तूने आज किया है? मर्द बन मर्द, जिसके छाती में बाल नहीं वो मर्द नहीं। समझा? छाती में बाल है देख लेकिन लीजिए गाइस, ये देखिए पूरा चिकना हो रखा है। अभी मेरा उम्र नहीं ना है। समझे? देखिए देखिए गाइस, देखिए देखिए ऐसे देखिए मत करो, मेरी भी देखिए। इज्जत है। इज्जत तेरी इज्जत अपनी नीलाम कर दी, अपनी इज्जत। जिसके छाती में बाल नहीं वो मर्द नहीं गाइस, वो मर्द नहीं। अरे मेरा मेरा बॉडी कितना अच्छा लग रहा है, पंप किया हुआ है। मामा, हाँ बोलो। लड़कों को सबसे ज्यादा जिंदगी में क्या मिलता है? लड़कों को सबसे ज्यादा जिंदगी में मिलता है सिर्फ धोखा। जिन पे चल के मंजिल मिलनी आसान। भाई, हार के रखा है इसमें। यहाँ है यहाँ। कहाँ फटी पड़ी है? देखो कितना सारा है। आवाज आ रहा है आपको? कितना सारा है। बहुत आवाज आ रहा है। चल चल चल, गाड़ फट गई है। बाहर बहुत चमगादड़ उमगादड़ घूम रहा था एकदम। डर से आ गए। बाप रे बाप, मम्मी ते सही बोली। मम्मी ते सही बोली। पता घूम रहा है नहीं ना। चमगादड़ उड़ रहा है, पता की कोई चिल्ला रहा है अपने आप। खुला दिखाई गया। हाँ। मैं डरता नहीं हूँ। मैं नहीं डरता हूँ। मैं नहीं डरता हूँ। था क्या? हाँ? अरे मम्मी गए ना, अच्छा, पहले तो मेढक। मेढक के कर रहा है और चमगादड़ ऐसे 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 उड़ रहा है। बहुत खतरनाक लग रहा था। ऐसा लग रहा था कोई पास आ रहा है। बहुत खतरनाक। सोच आराम कर। चलो, फालतू का वीडियो बन गया। क्या पूछूंगा? सबक है। बाहर भी गए तो परफ्यूम लगा के गए, बताओ। अब तो और फट रहा होगा सबका। ये छेद दिखाने के लिए वीडियो बनाया था, ये छेद दिखाने के लिए। नशा किया ये कैसा, ये नशा। ऐसे ही उसके प्यार में खो गया था। एक्टिंग करने की बहुत कोशिश किया, लेकिन एक्टिंग नहीं हो पाया, क्योंकि ये मेरी तरह एक्टर बाज नहीं है गाइस। तेरे से एक्टिंग जब होता नहीं तो तू करता क्यों है? सोचा कर लूं। हैं? होता है, एक अटेम्प्ट में नहीं होता है, दूसरे अटेम्प्ट में हो जाता है। लेकिन बढ़िया करता हूँ, जो भी करता हूँ रियल करता हूँ। दिल्ली समझ के दिखावा नहीं करता। गाइस, मैंने बहुत दिन से 2-3 दिन से मैंने ब्लॉग नहीं बना रहा हूँ, बिकॉज ऑफ सम थोड़ा सा, अभी थोड़ा सा ट्रबल सीन चल रहा है। एंड
मैं कोशिश तो कर रहा हूँ वीडियो बनाने की, बट मैं बना नहीं पा रहा हूँ। बट आई ट्राई माई बेस्ट। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वीडियोस बना के आप लोगों को मैं दूँ। एंड इवन ये भी नहीं समझ में आ रहा है कि आखिर क्या करूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा, क्योंकि लाइफ बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है, बहुत ज़्यादा टेंशन आ रही है, कैसे करना है, क्या करना है, बहुत सारी चीज़ें प्रेशर्स भी आ रही है, ऊपर से बहुत सारा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी है, जो जनरली एक लड़के को और एक मर्द को होता है। तो बेसिकली कोशिश तो यही रहेगी कि अपने देखिए, आप अगर आप चाहेंगे कि एक साथ सबको खुश रखे, तो ये दिस इज़ नॉट पॉसिबल। आप आप कोशिश कर सकते हैं, मेहनत कर सकते हैं कि बस जिसको आप मानते हैं, चाहते हैं, उसको खुश रखें, लेकिन आप सभी को खुश नहीं रख सकते। दैट इज़ ट्रू। बट अनफॉर्चुनेटली मैं ट्राई कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ सबको खुश रखने की, और जिसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लग रहा है और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ भी रही है। बट इवन एट द एंड ऑफ डे एंड एंड ऑफ ब्रीथ, हमेशा चेहरे पे स्माइल रहेगी। एंड हमेशा सबको खुश रखने की कोशिश करूँगा। तो गाइज आई एम रियली रियली सॉरी फॉर दैट, बिकॉज मैं वीडियोस नहीं डाल पा रहा, अपडेट डेली नहीं कर पा रहा, कंसिस्टेंसी नहीं रख पा रहा है। बट मैं कोशिश करूँगा कि कंसिस्टेंसी रखूँ और वीडियोस में पर डे अपलोड करता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। गुड नाइट, बाय एंड ऑल द बेस्ट। अगर आप लोगों को वीडियोस मेरी ठीक अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो और फॉलो कर लो।